ये कंप्लीट पीसी बिल्ड आपको मात्र 18,900 का मिलने वाला है। इसमें आप क्या क्या यूजेस कर सकते हैं, कौन कौन सा सॉफ्टवेयर आप रन कर सकते हैं। अगर आप बेसिक लेवल का गेमिंग करना चाह रहे हैं, यानी फ्री फायर, माइनक्राफ्ट जैसे गेम को खेलना चाह रहे हैं, तो इस पीसी में आप इजीली इस तरह का गेम रन कर सकते हैं। अगर आप बेसिक लेवल का वीडियो एडिटिंग करना चाह रहे हैं, फिल्मोरा वगैरह यूज करना चाह रहे हैं, तो इस पीसी में आप इजीली फिल्मोरा या एड्यूस जैसे सॉफ्टवेयर को इजीली रन कर सकते हैं, वीडियो वगैरह एडिट कर सकते हैं। अगर आप छोटा मोटा रील्स वगैरह, शॉर्ट्स वगैरह एडिट करना चाह रहे हैं या यूट्यूब के लिए थोड़ा बहुत वीडियो एडिट करना चाह रहे हैं, तो ये पीसी आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। अगर आप ग्राफिक्स डिजाइनिंग से रिलेटेड काम करना चाह रहे हैं, फोटोशॉप, एडोब इलस्ट्रेटर जैसे सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, तो भी ये पीसी आपके लिए रेकमेंडेड है, परफेक्ट होने वाला है। अगर आप कोडिंग जैसे काम करना चाह रहे हैं, वेबसाइट डेवलपमेंट जैसे रिलेटेड काम करना चाह रहे हैं, तो ये पीसी आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। बजट प्राइस में अगर आप ट्रेडिंग भी करना चाह रहे हैं, तो भी ये पीसी आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। अगर आप भी इस तरह का पीसी बिल्ड कराना चाहते हैं, तो इस पीसी का परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं।